किस्म का आदमी है घर में ही बैठ के कमया इमरान खान ने लास्ट कॉल दी थी कौन सी डेट को तीन चार दिन पहले लोग अपने घरों से निकले ये इसने बुजिल आदमी ने रैली की क्या नहीं की और कारकुनों कुछ दिनों पहले एक इल्जाम लगाया शरियार रियाज के ऊपर तीन करोड़ पे लिए इसका आपको कैसा यकीन है उन्होंने तीन करोड़ पे लेके टिकट लिया खान साहब से मुस्लिम लीग नून का लगाए पोलिंग कैंप के इनके पर्ची कटवाएं बिरयानी भी इनके कैंप से खाएं और अंदर जाके कलम दवात के ऊपर मोर लगाएं तो इनशाला होगा जी पता है कि ये पाकिस्तान की तारीख का धांधली ज्यादा इलेक्शन होगा और आठ फरवरी के बाद एक जमात को छोड़ कर तमाम बड़ी सियासी जमाते इलेक्शन को एक्सेप्ट नहीं करेंगी और बिल आकर इनको रोडो पर आना पड़ेगा और दो हजार पच्चीस में इलेक्शन कराना पड़ेगा तीसरा तहरीक है दूसरी है तहरीक लबैक भी है जमात इस्लामी भी है नू लीक वाले भी हैं और ये इसमाम है पाकिस्तान है वो भी सारे कर रहे हैं आप लोगों को क्यों नहीं कर रहे हैं नाजरिन नाजरिन मेरा नाम सही तो तो तीन है और आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज नाजरिन इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाल हवेली के सामने और अभी मैं जा रहा हूँ अंदर शेख राशिद शफीक साहब का इंटरव्यू करना है और आज इनके जिन्होंने कम्पेन वगैरह की हैं पूरे इलेक्शन की मुहिम के दौरान तो उनसे पूछेंगे इनकी कम्पेन वगैरह कैसी रही है और आज इनका जलसा भी होना था आज जलसा के हवाले से भी पूछेंगे और पूछेंगे कि आगे वाले इलेक्शन जो भी इलेक्शन आ रहे हैं आठ फरवरी को उनकी क्या तैयारी है चलते हैं नाजरन उनसे पूछते हैं कि आठ फरवरी को जो आने वाले इंतबात हैं उसमें वो क्या बोले तुम सर वालेकुम सर आपकी इलेक्शन कैंपेन कैसी चल रही है हमारी इलेक्शन कैंपेन आपके सामने अभी थोड़ी देर पहले पंजाब पुलिस ने यहाँ पर रेड किया और हमने के आज के आखिरी जलसे की दरख्वास्त डी सी रावल पिंडी को दी हुई थी ने उसने हमारी दरख्वास्त मुस्तरद भी की उसके बावजूद पुलिस हमें कह रही है कि आप लाल हवेली के बाहर भी नहीं बैठ सकते वो मैं इंटरव्यू दे रहा था लाइव तो फिर मैंने बाहर आगे उन्हें कहा कि ये हमारा हक है अगर हम जलसा नहीं करे लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करें तो शहर की हर बड़ी छोटी सियासी जमात इस तुम जलसा कर रही है मास हो लाल हवेली के लाल ना रेली निकालने की इजाजत है हल्का छप्पन में ना कोई मीटिंग करने की इजाजत है ना जुलूस जलसा करने की बाकी जमाते तो आराम से कर रही है तहरीक है तरीके वो दूसरी है तहरीक लबाइक भी है जमात इस्लामी भी है नू लीक वाले भी है और ये इस पाकिस्तान है वो भी सारे कर रहे हैं आप लोगों को क्यों नहीं करना है वो कहते हैं जी सिक्योरटी थ्रेड है उनके लिए नहीं है सिकोर्टी थ्रेड जो है शेख रशीद तो पहले उनके पास उसको ढाला जेल में उन्होंने बंद किया हुआ है और ये शेख रशीद अहमद साहब से खाइफ है अगर आज यहाँ पर जलसा होता तो आप देखते हैं रावल पिंडी की तरीका सबसे बड़ा जलसा होना था लेकिन मैं टकराव की सियासत नहीं चाहता चाचा मेरा पहले ही अंदर है अगर खुदा ना खासा ये मुझे दफा एक सौ छिरतालीस में रेस्ट करते हैं तो मेरा बना बनाया इलेक्शन खराब होता है तो मैंने इस वजह से तमाम लोगों को कहा कि कोई बंदा जुलूस लेकर ना आए आप यही जुलूस जो है अपनी यूनियन कौंसलों में रखें और लोगों को जाके मिले लोगों को कलम दवाद के निशान के लिए कायल करे और अलहमदल्ला उसका हमें रिजल्ट मिल रहा है और मुझे पता है कि ये पाकिस्तान की तारीख का धांधली ज्यादा इलेक्शन होगा और आठ फरवरी के बाद एक जमात को छोड़कर तमाम बड़ी सियासी जमातें इस इलेक्शन को एक्सेप्ट नहीं करेंगी और बिल आखिर इनको रोडों पर आना पड़ेगा और दो हजार पच्चीस में इन इलेक्शन करवाना पड़ेगा फिर भी वो कह रहे हैं हम जीतेंगे यहाँ से तो आप ये कैसे कह सकते हैं वो जीतेंगे यहाँ से ये लोग है कि इनकी नहीं चला सकती। भी यही हालात है और हम जब लोगों के पास जाते हैं हमारे साथ लोग तो नहीं होते अपने जाति पांच दस कार होते हैं लोग जिस खुश दिली जिस मोहब्बत के साथ शेख रशीद अहमद साहब का इस्ते करते हैं और दिल से कहते हैं कि हम शेख रशीद को वोट देंगे तो इनको अपनी शिकस्त का पता ये समझते हैं कि जी हमारी बात हो गई है लेकिन बाकी राहुल पिंडी की अवाम की भी बात हो गई भी है कलम दुआत के साथ और राहुल पिंडी की जो खामोश वोट है वो ताला आठ फरवरी को अपने घरों से निकलेंगे मैंने यहां तक इनको कहा कि बैज आप मुस्लिम लीग नून का लगाएं

बस इनके पोस्टर स्टिकर बैनर लग गए इनको शौक हो गया सुबह उठते हैं अपने बैनर पोस्टर स्टिकर देख के कैंडिडेट बन के खुश हो जाते हैं आठ फरवरी को पता लग जाएगा कौन काम पे खड़ा है मुझे पूरा यकीन है अल्लाह ताला और नबी के सद के आठ फरवरी को अलका छप्पन सत्तावन में कल जीते अभी आपने कुछ दिनों पहले एक इल्जाम लगाया शरियार रियाज के ऊपर कि उन्होंने तीन करोड़ पे लिए इसका आपको कैसा यकीन है उन्होंने तीन करोड़ पे लेके टिकट लिया खान साहब से देखे जी शहर रियाज एक बिजनेस टाइकून है उसका पाकिस्तान तरीके के साथ कोई ताल्लुक नहीं है आज भी सुबह पांच छह सौ लोग जो है वो पांच छे सौ लोग जो है वो अडयाला जेल के बाहर मेरे समेत पेशियां भुगत रहे थे और वो शख्स छ महीने लंदन एंजॉय करता रहा और लंदन का उसकी ट्रेवल हिस्ट्री उठा के देखें कि उसकी किस किस के साथ मुलाकात हुई है और एक जो मरवत एडवोकेट है वायद जो है उसने इंटरव्यू दिया उसके हक में कि जी वो हमारा कैंडिडेट है उसको वोट डालें बाकी सारे जो कांग्रेस के उम्मीदवार है राहुल पिंडी के अंदर जो पोक से किस्म का आदमी है घर में ही बैठ के कमरे अब इमरान खान ने लास्ट कॉल दी थी कौन सी डेट को तीन चार दिन पहले कि लोग अपने घरों से निकले ये इसने बुजदिल आदमी ने रैली की क्यादत नहीं की और कारकुनों को